वहाँ पर जो ब्लड है उसके बैक फ्लो को भी प्रिवेंट कर सके, तो इसलिए एकदम से ही बंद होगा। और जैसे ही बंद होती है कोई चीज़, जब बंद होती है डोर को, जब हम शट करते हैं तो वो आवाज़ करता है, और यही आवाज़ हार्ट का साउंड है, और जिसको हम कह रहे हैं लब। मतलब दिल धक धक नहीं करता, दिल या हमारा हार्ट लब डब करता है। तो फर्स्ट साउंड ऑफ हार्ट इज लब। जो फर्स्ट साउंड है हार्ट का वो है लब। और ये कैसे प्रोड्यूस हो रहा है? तो बाय क्लोजर ऑफ द बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल। क्लियर है? द सेकेंड साउंड, अब जो सेकेंड साउंड है यहाँ मैं बना देती हूँ। यहाँ पर मैंने कहा, ये चलिए जो हम डायग्राम बनाए हैं उसी के अकॉर्डिंग देखें। यहाँ पर जो हमने